दोस्तों, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और उनको सर्दी है, जुकाम है या खांसी हो गई है, तो इसके लिए आप मैक्स्ट्रा ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैक्स्ट्रा ड्रॉप जो है काफ़ी अच्छी इफ़ेक्टिव मेडिसिन होती है बच्चों के लिए। अगर आपके घर में 6 महीने या 1 साल या 2 साल तक के बच्चे हैं तो मैक्स्ट्रा ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये ड्रॉप जो है बच्चे के स्पेशलिस्ट जो डॉक्टर होते हैं वो भी जो है बच्चों को प्रिस्क्राइब करते हैं। तो आप इस ड्रॉप को लाके घर में रख सकते हैं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और उनको सर्दी खांसी जुकाम है तो आप इस दवाई को दे के उनको तुरंत उससे आराम मिल सकता है। तो आप अपने घर में ये दवाई ज़रूर रखें। और अब छोटे बच्चे जो होते हैं उनको मौसम जब चेंज होता है तो ये प्रॉब्लम सर्दी जुकाम की होती है, तो आप इस दवाई का इस्तेमाल कर सकते हैं और अपने बच्चों को दे सकते हैं।